दोस्तों, इस एक गलती की वजह से इंडिया में लाखों सिलेंडर बर्स्ट होते हैं और हमारी माताएं बहनें मौत के घाट उतर जाती हैं, क्योंकि हम लोग सिलेंडर पर लिखे हुए इस नंबर को कभी नहीं देखते, जो कि एक्सपायरी डेट होती है, और इस वजह से सिलेंडर लीक होकर बर्स्ट हो जाता है। आइए आपको बताते हैं इस एक्सपायरी डेट को चेक कैसे करते हैं। सिलेंडर पे इस तरह ABCD लिखा होता है, जहाँ A जनवरी से मार्च को इंडिकेट करता है, B अप्रैल से जून को, C जुलाई से सितंबर को और D अक्टूबर से दिसंबर को इंडिकेट करता है, और लास्ट में ये 2 डिजिट साल बताते हैं। जैसे यहाँ हमारे सिलेंडर पे D30 लिखा हुआ है, मतलब ये सिलेंडर अक्टूबर से दिसंबर 2030 में एक्सपायर हो जाएगा। इसे देखना बहुत जरूरी है ताकि हमारी माताएं बहनें हादसे का शिकार ना हो, और सिलेंडर लेते वक्त जरूर चेक करें। हाल ही में मुंबई HP में लीकेज की वजह से एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। इस वीडियो को अपने परिवार में जितना हो सके शेयर करिए